हेलो एंड वेलकम बैक टू दिस चैनल ऑन अनदर वीडियो। आज इस वीडियो में आपको ऑल न्यू 2018 आइकॉनिक स्टाइल एंड डिज़ाइन बजाज एवेंजर क्रूज 220 विथ LED DRL BS4 मॉडल का फुल डिटेल्स वॉक अराउंड रिव्यू दिखाने वाला हूँ। रिव्यू दिखाने से पहले मैं स्पेशली थैंक्स कहना चाहता हूँ OSL बजाज ठाकुर पुकुर एंड मिस्टर संजीव सिंह जी को मेरे साथ कोऑपरेट करने के लिए। अगर आप इस बाइक का फिजिकली टेस्ट राइड लेना चाहते हैं या फिर इस बाइक का ऑन रोड प्राइस एंड बाइक रिलेटेड अदर डिटेल्स जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं या फिर अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल आइकन को भी दबा लीजिए, क्योंकि इस तरह का लेटेस्ट बाइक रिलेटेड वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लेके आता हूँ। तो चलिए देखते हैं बजाज एवेंजर क्रूज 220 विथ LED DRL BS4 2018 मॉडल का फुल डिटेल्स रिव्यू। पहले हम बात करते हैं इसके टायर्स एंड व्हील्स के बारे में। फ्रंट में 17 इंच एंड रेयर में 15 इंच रिम साइज में स्टाइलिश क्लासिक स्पोक एलॉय व्हील के साथ यूरो ग्रिप का ट्यूब टायर इसमें दिया गया है। इसके फ्रंट टायर का साइज़ है 17 इंच एट 90/90 एंड रेयर टायर का साइज़ है 15 इंच एट 130/90। वाइडर रेयर ट्यूब टायर इसमें दिया गया है। अब बात करते हैं इसके सस्पेंशन के बारे में। इसके फ्रंट में
टेलीस्कोपिक विथ एंटी फ्रिक्शन बूस्ट एंड रेयर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया गया है। इस सस्पेंशन के जरिए आपको राइडिंग के वक्त पर कोई भी तकलीफ महसूस नहीं होने देता। अब आते हैं इसके ब्रेक्स में। ये बाइक डिस्क एंड ड्रम दोनों ब्रेक वेरिएंट में अवेलेबल है। इसके फ्रंट डिस्क ब्रेक का साइज है 260 mm एंड रेयर ड्रम ब्रेक का साइज है 130 mm। एंड फाइनली द मोस्ट वैल्यूएबल पार्ट ऑफ दिस बाइक, इंजन 220cc 4-stroke 2-valve सिंगल सिलेंडर ऑयल कूल्ड ट्विन स्पार्क BS4 कंप्लाइंट कार्बोरेटर टाइप TTSI इंजन इसमें दिया गया है। इंजन का मैक्सिमम पावर 19.03 PS at 8400 RPM एंड मैक्सिमम टॉर्क 17.5 न्यूटन मीटर्स at 7000 RPM। इस बाइक में बहुत ही पावरफुल DTSI विथ BS4 कंप्लाइंट इंजन दिया गया है। 5 स्पीड गियर ट्रांसमिशन के साथ इस बाइक का टॉप स्पीड है 118 km/h। सेल्फ स्टार्ट और इलेक्ट्रिक स्टार्ट एंड इंजन की स्विच इस बाइक के अंदर आपको मिलेगा, लेकिन किक स्टार्ट इस बाइक में नहीं दिया गया है। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में। इसमें फुल्ली न्यू मल्टी फंक्शन डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया गया है। इसमें डिजिटल स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, 2 ट्रिप मीटर, 12 बार इंडिकेटर, क्लॉक एंड सर्विस रिमाइंडर इसमें दिया गया है। और न्यू मल्टी फंक्शन ब्लू बैकलाइट डिस्प्ले इसमें देखने को मिलेगा और बहुत सारी कॉमन इंडिकेटर भी फ्यूल टैंक के ऊपर दिया गया है। इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 13 लीटर्स एंड रिजर्व में फ्यूल कैपेसिटी है 3.8 लीटर्स। इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी डिसेंट है और इसका जो माइलेज क्लेम किया है वो है 30 to 35 km/लीटर। बाइक का माइलेज राइडिंग स्टाइल एंड राइडिंग कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। एक्साइटिंग फ्रेश न्यू लुक विथ आइकॉनिक स्टाइल एंड न्यू ग्राफिक्स डिज़ाइन के साथ न्यू क्लासिक डिज़ाइन हेडलैम्प एंड फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इस बाइक में देखने को मिलेगा। इसमें सिंगल लॉन्ग एंड वाइड सीट दिया गया है। इसका जो सीट क्वालिटी है वो बहुत ही स्पेसियस और अच्छी है। सीट बहुत ही कंफर्टेबल एंड नॉर्मल सीटिंग पोस्चर इस बाइक में आपको मिलेगा। सिटी राइडिंग के लिए इसका ग्राउंड क्लियरेंस है 169 mm एंड इसका व्हील बेस है 1490 mm। इसमें 12 वोल्ट का मेंटेनेंस फ्री बैटरी के साथ 60 वाट का हैलोजन पायलट हेडलैम्प और LED DRL विथ ऑटोमेटिक हेडलैम्प ऑन सिस्टम के साथ साइड इंडिकेटर लैम्प एंड टेल लैम्प मिलेगा। इस बाइक का कार्ब वेट है 159 kg। ये बाइक बहुत सारी कलर कॉम्बिनेशन वेरिएंट में अवेलेबल है, ऑबर्न ब्लैक एंड मून वाइट। और अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। कोलकाता में 2018 बजाज एवेंजर क्रूज 220 विथ LED DRL BS4 मॉडल का ऑन रोड प्राइस है 1,12,021 रुपीज़ ओनली। बाइक का प्राइस शोरूम वाइज वेरी करता है। ये था 2018 ऑल न्यू बजाज एवेंजर क्रूज 220 विथ LED DRL BS4 मॉडल का फुल डिटेल्स रिव्यू। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल आइकन को भी दबा लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि इस तरह का बाइक रिलेटेड वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लेके आता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।